So, as I told you previously, that in the third exercise, that is, there is nothing new, no new formulae, nothing. The only old formulae you are supposed to apply, but the application skill aani chahiye aapko ki aap kis jagah kaun sa formula lagayenge. Okay? So, koi naya formula nahi hai isme. Already you have studied those formulae we are supposed to apply here. Okay? So, here are mental abilities tested ki aap kitna apne aap us formulae ko apply kar paate. Now, see. The second question is difference between the circumference. We are at on exercise 15.3. Those who are new, we are on exercise 15.3. Okay, so here the circumference difference between the circumference and radius of a circle is given to us. So what we are given, if I write in short form, to mujhe kya diya hua hai? That C minus R is equal to 74 centimeter. This is given to us. Circumference minus radius. Difference between the circumference and the radius of the circle is 74 centimeter. Now what will I do? With the help of this, I can easily find out the radius. And if I know the radius, then I can easily find out the area. Okay, so how will I find the radius? I just put the formula first of circumference of the circle. I already know that circumference is equal to 2 pi r. So in case of the C, I will put 2 pi r. So 2 pi r minus r is equal to 74 centimeters. Okay, now here. Here we are having 2 r and here only 1 r. Agar main r common le leti hu yahan pe, तो क्या आएगा? What do I get? R is common and inside what do I get? 2 pi minus 1. ये आ गया मेरा. अब इसमें से R find out हो सकता है? बहुत easily find out हो सकता है. इधर ये common नहीं भी लें. अगर हम common नहीं लें और सारी values put कर दें, तो भी हमारी आ जाएगी. Let us put all the values because putting taking out common again will be a problem for you. Because again you will need to multiply. Or should I take R common? Will you understand that? समझ में आ जाएगा? दोनों तरीके से करके देखते हैं. 2 pi minus 1 is equal to 74 centimeter. Okay. Now what will I do? I will just simplify this. ये simplify कर लूँगी और फिर जो भी इसका आंसर आएगा, I will take it on this side. Let us see what comes the answer. So 2 into 22 upon 7 minus 1. So 2 into 22 upon 7, that means what do I get? 44. Nothing I can cancel here. So R bracket 7 44 minus 1 is equal to 74. If I take the LCM here, R 7 is the LCM. So 44 minus 7, what do I get? 37 upon 7 is equal to 74. Okay, now this 37 upon 7 will go here and it will get reciprocal here. Okay, so R is equal to 74 into 7 upon 37. Now 37 ones are and 37 twos are is 74. Okay, so what do I get? Radius is equal to 14. Now if I know the radius, I can easily find out the area. Area is equal to pi r square. So, is equal to 22 upon 7 into 14 into 14. Find it out and let me know the answer. So, this is calculate karke mujhe answer bata. Understood this thing? Itna samajh mein aa gaya? Beta, respond quickly. Aa gaya samajh mein to jaldi se bolo aa gaya. Nahi aaya to... हाँ तो ऐसे बोल दिया करो कि फोर्थ फिफ्थ नहीं आया है ऐसे बोल दिया करो सेंटीमीटर स्क्वायर हाउ मच 616 सेंटीमीटर स्क्वायर 616 यस मैम ओके 616 ओके सो अंडरस्टूड दिस थिंग नाउ लेट अस स्टार्ट विद द सेकंड थर्ड क्वेश्चन Thank you.
Now, the next question. In the given figure 15.13, O is the center of the circle, angle AOB is equal to 90 degree and OA is equal to 3 centimeter. Find the area of the shaded region. Now, tell me one thing. Aise sums hum kar chuke hain. Now, tell me honestly, you will do it yourself. ये ऐसे सम्स ऑलरेडी हमारे आ चुके हैं पिछली एक्सरसाइज में, इसमें कुछ भी नहीं है. यू आर सपोज टू फाइंड आउट फर्स्ट द एरिया ऑफ द सेक्टर एंड देन सबट्रैक्ट द एरिया ऑफ ट्रायंगल फ्रॉम इट. यू विल गेट द एरिया ऑफ शेडेड रीजन. कर लोगे ये? टेल मी क्विकली बेटा. अभी भी उत्कर्ष को सुनाई नहीं दे रहा क्या? मनीषा, उत्कर्ष, कर बेटा ये तो कर लोगे ना आप. ये पिछली एक्सरसाइज में सारे सेम क्वेश्चंस ऐसे ही थे, सो दिस यू कैन डू इजीली. ये कर लोगे आप. फोर्थ क्वेश्चन भी नहीं, फोर्थ क्वेश्चन अपन यहाँ करते हैं. ट्राई करेंगे नहीं बेटा, वो हो जाएगा. मुझे मालूम है प्रीवियस एक्सरसाइज जैसे ही. यस, नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन. द सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल इज इक्वल टू द पेरीमीटर ऑफ अ स्क्वायर. फाइंड द रेशियो ऑफ द एरिया. नाउ What we are given, हमें यहाँ पे सर्कल और स्क्वायर का कंपैरिजन किया है. किसका कंपैरिजन किया है? The perimeter का. Okay, so first let us write down the formula of both of them. Perimeter of square. What is the formula for perimeter of square? Perimeter of square is equal to 4 into side. Side. Yes, is equal to 4 into side. And the circumference of the square is equal to? Yes, 2 pi r. Okay, now we are supposed to find out the ratio of their areas. Unke area ka ratio find out karna hai. ओके, नाउ सबसे पहले तो इसका क्या करना पड़ेगा? एरिया वो इन द एरिया ऑफ अ स्क्वायर वी टेक द साइड. ओके, एंड इन द एरिया ऑफ अ सर्कल आल्सो वी टेक द रेडियस. ओके, सो फर्स्ट वी नीड टू फाइंड आउट द रेशियो बिटवीन द साइड एंड द रेडियस. ओके, उनका रेशियो हम फाइंड आउट कर लेंगे तो हम इजीली उन दोनों के एरियाज के रेशियो में रख देंगे. ओके, सो फर्स्ट वी नीड टू फाइंड आउट द रेशियो ऑफ द साइड एंड रेडियस. तो हमें ये दिया हुआ है दैट पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर, पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल. Okay, so we'll write like this, 4S is equal to 2 pi r. Okay, now, इसमें से हमें क्या करना है? Side और radius का ratio निकालना है. तो हम side और radius को क्या ले लेंगे? In ratio. That means, numerator, denominator में ले लेंगे, बाकी सबको अलग कर देंगे. Okay, so here I take, S तो already यहाँ पे है, so I take S here. ये radius यहाँ नीचे आ जाएगा. Okay, side upon radius. What we ask, first we are given circle and then the square. So, pehle circle ka aana chahiye. So, let us take radius in the numerator. Radius here and side here. Side ko yahan pe humne niche le liya. Okay, and ye 4 to yahi hai, ye 2 r 5. This comes here. Ye step samajh mein aaya ya nahi aaya? मैंने क्या किया है? रेडियस और साइड को तो रेशियो में ले लिया बिकॉज मुझे रेडियस एंड साइड का रेशियो चाहिए. ओके, सो आई हैव टेकन रेडियस एंड साइड हियर. ओके, एंड आई हैव कैलकुलेटेड दिस रेशियो ऑफ द रेडियस एंड द साइड. ओके, अब वन मोर थिंग यू कैन डू हियर. यू कैन फाइंड आउट रेडियस इन टर्म ऑफ साइड और साइड इन टर्म्स ऑफ रेडियस, और फिर वो लीनियर इक्वेशन इन वन वेरिएबल बन जाएगी तो उसे भी हम कैंसिल कर सकते हैं. उसको भी करके देख लेते हैं यहाँ पे. इफ आई वॉन्ट, सपोज इफ आई टेक रेडियस इन टर्म्स ऑफ साइड, इसको दूसरी तरह से मैं करूँ, सिर्फ रेडियस यहाँ रहने दूँ और ये बाकी सारे यहाँ पे ले आऊँ, तो क्या होगा? आर इज इक्वल टू 4s अपॉन 2π. दिस विल बी अ मोर इजी मेथड. ये ज्यादा इजी मेथड होगा. नाउ व्हाट विल आई डू? आई नीड टू फाइंड आउट द रेशियो बिटवीन द एरियाज. So, what is the formula for area of a square? Area of square is equal to
बेटा जल्दी बोलो, साइड स्क्वायर, यू टेक अ लॉट ऑफ टाइम, एंड एरिया ऑफ सर्कल इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर. ओके, वी नीड टू फाइंड आउट द रेशियो ऑफ द एरिया ऑफ सर्कल अपॉन एरिया ऑफ स्क्वायर. सो आई कीप इट इन दिस थिंग, रेशियो एरिया ऑफ सर्कल अपॉन एरिया ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर अपॉन एस स्क्वायर. ऐसे रख लिया, ठीक है ना. अब मैंने क्या किया है, यहाँ पे आर को इसके टर्म्स में फाइंड कर लिया है ना, ठीक है, साइड के टर्म्स में. तो मैं आर की जगह पे क्या रखूंगी, ये वैल्यू पुट कर दूंगी. ओके, आई विल पुट दिस वैल्यू इन प्लेस ऑफ आर. ओके, सो पाई आर स्क्वायर में पाई एज इट इज रख दिया मैंने. ओके, इन प्लेस ऑफ आर स्क्वायर में दो बार ये रख दूंगी, दैट मीन्स 4s अपॉन 2pi इनटू 4s अपॉन 2pi. ये आ गया समझ में. मैंने r की जगह पे क्या रख दिया, r की जो वैल्यू निकाली थी मैंने, इसमें से r की जो वैल्यू निकाली थी वो मैंने यहाँ पुट कर दी. ओके, एंड s स्क्वायर जो नीचे है वो एज इट इज लिख दिया. ओके, s स्क्वायर लिखूं या s इनटू s लिखूं, बात एक है. ओके, नाउ हैव यू अंडरस्टूड अप टू हियर मैंने क्या किया है. इसको यहां से हटा दो, इसको मत देखो, वी आर डूइंग दिस पार्ट. ओके, नाउ लेट अस सी इसमें से क्या क्या सिंप्लीफाई हो जाता है. जस्ट सी दिस पाई एंड दिस पाई कैंसिल्स. ओके, नाउ टू वन्स आर टू टूज आर. ओके, अगेन हियर टू वन्स आर टू टूज आर. ओके, नाउ ये साइड और ये साइड यहाँ पे कैंसिल हो गया, ये और ये भी कैंसिल. ओके, अब बचा क्या है हमारे पास, वॉट इज रिमेनिंग. हमारे पास क्या बचा है, 2 इंटू 2 दैट मीन्स 4 अपॉन पाई. ऊपर तो मीन्स हमारे पास 4 अपॉन पाई ही बचा है, बिकॉज यहाँ पे तो साइड और साइड दोनों कैंसिल हो गए. ओके, सो वी आर लेफ्ट विद 4 अपॉन पाई. तो ये है इसका रेशियो, बट हमको पाई हटा के उसकी वैल्यू रखनी है. सो व्हाट विल आई कीप द वैल्यू, 4 अपॉन 22 अपॉन 7. ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे हम, तो 4 इंटू 7 अपॉन 22 दैट मीन्स 2 2 2 11. ओके, सो व्हाट डू आई गेट, क्या मिला मुझे, 2 इंटू 7 14 अपॉन 11. तो उनके एरिया का रेशियो क्या हुआ, सो व्हाट इज द रेशियो ऑफ द एरियाज, विल जस्ट राइट इन द आंसर, रेशियो ऑफ एरियाज इज इक्वल टू 14:11. ओके, नाउ आई एम एक्सप्लेनिंग इट वंस अगेन, जस्ट सी हियर, फर्स्ट वी वर गिवन द पेरिमीटर एंड द सर्कमफेरेंस आर इक्वल. सो आई रोट द फॉर्मूला ऑफ पेरिमीटर ऑफ अ स्क्वायर एंड सर्कमफेरेंस ऑफ द सर्कल. वी आर गिवन दैट बोथ ऑफ देम आर इक्वल, सो व्हाट डिड आई डू, आई रोट इट इन एन इक्वेशन. ओके, फ्रॉम दिस इक्वेशन आई कैलकुलेटेड द वैल्यू ऑफ आर, रेडियस की वैल्यू मैंने निकाल ली, तो वो क्या हो गई, 4s अपॉन 2pi. ये 2pi यहाँ नीचे आ गया, सो 4s अपॉन 2pi. ओके, नाउ दिस वैल्यू आई सब्स्टिट्यूट हियर, मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दूंगी, क्योंकि अब हमसे पूछा है एरिया ऑफ स्क्वायर एंड एरिया ऑफ सर्कल, सो वी हैव टेकन द फॉर्मूला ऑफ बोथ ऑफ देम. वी आर आस्क्ड द रेशियो ऑफ एरिया. रेशियो निकालते समय हमेशा ध्यान रखो कि क्वेश्चन में क्या पहले लिखा हुआ है. आई कंसिडर द क्वेश्चन इन द क्वेश्चन सर्कल इज रिटन फर्स्ट, इसलिए मैंने यहाँ पे ऊपर सर्कल लिया. अगर मैं ऊपर स्क्वायर ले लेती तो मेरा रेशियो जो आंसर में आ रहा है ना उससे उल्टा आता. ओके, सो ऑलवेज कंसिडर इन द क्वेश्चन व्हाट इज रिटन फर्स्ट, उसी को हमें न्यूमरेटर में लेना है. ओके, सो आई टुक द एरिया ऑफ सर्कल अपॉन एरिया ऑफ स्क्वायर. ओके, द फॉर्मूला इज हियर, एंड इन दैट फॉर्मूला आई सब्स्टिट्यूटेड इन प्लेस ऑफ आर स्क्वायर, ये आर इंटू आर मैंने एस के टर्म्स में सब्स्टिट्यूट कर दिया, जो मैंने यहाँ वैल्यू निकाली थी. ठीक है ना, नाउ वो वैल्यू फिर हमने सिंप्लीफाई किया, तो अपने आप हमारा रेशियो. ओके, क्लियर, नोट इट डाउन, देन आई जस्ट इरेज इट.
Should I erase it? Yes, ma'am. Ma'am. Yes. Now, let us see the next one. बेटा नेक्स्ट वन मनीषा जरा पढ़ के सुनाओ, बिकॉज नेक्स्ट वन आपको अपने आप करना है और आप पढ़ते समय ये देखो कि आपको आता है नहीं, क्योंकि वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल से रिलेटेड है जो कि आप कर सकते हो. मैं वही क्वेश्चन होमवर्क में दूंगी जो आप कर सकते हो. हाँ ठीक है. द रेडियस ऑफ अ सर्कुलर पार्क 3.5 मीटर, देयर इज अ फुटपाथ ऑफ वाइट 144 मीटर अराउंड द पार्क, फाइंड द एरिया ऑफ द फुटपाथ. See figure 15.15. ना ये concentric circles का है, आप कर सकते हो ना आराम से. आपको formula भी याद है इसका, area of path या ये area enclosed between two concentric circles का formula क्या है? Tell me that. Formula लिखवाया ना मैंने, जल्दी से बताओ क्या है इसका formula. ये वाला ये क्या पाई ब्रैकेट में आर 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 स्क्वायर आर स्क्वायर. हाँ कैपिटल आर स्क्वायर, दैट मींस द बिगर रेडियस माइनस स्क्वायर ऑफ स्मॉलर रेडियस. तो इसमें सिर्फ इतना ही करना है. तो आउटर इनर रेडियस तो 3.5 मीटर है, इट इज गिवन. और 1.4 मीटर वाइड फुटपाथ इज मेड ऑल अराउंड द सर्कुलर पाथ, मतलब वो बाहर बना हुआ है. तो हमें क्या निकालना है, 3.5 प्लस 1.4 वो क्या हो जाएगा 4.9. सो जस्ट द कैपिटल आर, दैट मींस आर वन जो इसमें दिया हुआ है, आर वन इज इक्वल टू 4.9 मीटर्स एंड आर टू इज इक्वल टू 3.5 मीटर. बस ये वैल्यू रख के आपको कैलकुलेशन करना है सर. कैन यू डू इट? ओके एक मनीषा रिस्पॉन्ड करती है, बाकी सब चुपचाप बैठे रहते हैं. यस मैम, बोलने में कितनी एनर्जी जाती है. Yes, let us see the next question. Find the area of the largest square that can be drawn inside the circle of radius 8 cm. So what we are given is, we are given a circle, okay? And its radius is equal to 8 cm, okay? We are asked that find the area of the largest square, सबसे बड़ा square जो इसमें बन सकता है, उसका area find out करना है. Okay, to find out the area of the circle, we always need the radius. Okay, हमें radius की जरूरत होती है. तो इस hint में से आप मुझे बता सकते हो कि इसका radius क्या होगा? I'll give you only 2 minutes. जल्दी से बोलो, आप बता सकते हो या नहीं? Yes or no? एक बार और repeat कर दो. What will be the radius of the circle? क्वेश्चन 5th करा रही हूं ना. सॉरी रेडियस नहीं, सॉरी सॉरी वेट वी आर सपोज टू फाइंड आउट द ये साइड ऑफ द स्क्वायर. तो वी नीड टू फाइंड द एरिया ऑफ द सर्कल. तो साइड ऑफ द स्क्वायर क्या होगी, क्या इसमें से कैलकुलेट कर सकते हो? बिकॉज एरिया ऑफ ये स्क्वायर फाइंड आउट करने के लिए हमें उसकी साइड चाहिए. तो उसकी साइड कैसे निकलेगी? I'll give you a hint. मैं आपको एक hint देती हूँ. अगर मैं यहाँ पे ये draw कर दूँ center से पास होते हुए, तो ये क्या है? This is the क्या है ये circle का? ये diameter है circle का. Okay? This is the diameter of the circle. Now when radius is equal to 8 cm, we are given that what will be the diameter of the circle. Diameter is equal to 2r, and that will be equal to 2 into 8 is equal to 16 cm. Okay, now this diameter is equal to the diagonal of the square. Okay, so diameter is equal to diagonal of a square. Okay? पर हमें diagonal नहीं चाहिए, diagonal हमें area नहीं देगा, हमें तो चाहिए side. Okay? So first of all, अब हमारे पास फिलहाल आ तो गई क्या diagonal. Diagonal is equal to कितनी है? 16 cm. Because diagonal diameter के बराबर है. Okay? Now हमें diagonal का formula मालूम है, that diagonal is equal to side root 2.
साइड में अगर हम रूट टू मल्टीप्लाई कर दें तो डायगनल आ जाएंगे. ओके, तो डायगनल की जगह पे हमने डायगनल का मेजर लिख दिया 16 इज इक्वल टू साइड रूट टू. तो साइड इज इक्वल टू क्या हो गया, ये रूट टू कहाँ आ गया, 16 अपॉन रूट टू. तो साइड इज इक्वल टू कितनी हो गई, 16 अपॉन रूट टू. अब जब हमें साइड मालूम है तो हम एरिया निकाल सकते हैं. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर एरिया ऑफ अ सर्कल, सॉरी एरिया ऑफ अ स्क्वायर, पाई आर स्क्वायर. नो नो, एरिया ऑफ अ स्क्वायर, साइड स्क्वायर. यस, साइड स्क्वायर. तो साइड ऑलरेडी हमारे पास आ गई है, ठीक है ना. सो वी विल फाइंड आउट द एरिया ऑफ द स्क्वायर. एरिया ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू साइड स्क्वायर. सो इज इक्वल टू ये 16 अपॉन रूट टू आई है ना, 16 upon root 2 into 16 upon root 2. That will be equal to 16 into 16 कितना होता है? What is the square of 16? 256 upon 2. That is equal to 128 centimeter square. ये आ गया हमारा area of the square. Okay? तो यहाँ area of the biggest square जब हमें पूछा है उसमें circle में सबसे बड़ा square कौन सा बन सकता है, तो वो सबसे बड़ा जो square होगा उसकी जो diagonal होगी वो किसके बराबर होगी, d is equal to d, याद रखो, मतलब diagonal is equal to diameter. Okay? So diagonal will be equal to the diameter. So जब हमें diameter मालूम है तो that means हमें diagonal मालूम है. Diagonal is equal to 16 centimeter. So, diagonal का हमें मालूम है कि diagonal साइड में जब रूट टू मल्टीप्लाई करें तो diagonal आ जाती है. तो diagonal is equal to side root 2. From that we can find out the side. और side आ गई तो हमारा area of square आ गई. Okay? Now, let us see the next question. Next question थोड़ा सा difficult है, उसे ध्यान से सुनना. We are having 6 minutes, so 6 minutes में आराम से हो जाएगा. Should I erase this? Yes, ma'am. Yes, ma'am. इसको ध्यान से सुनना, ध्यान से पढ़ना. ओके, इन अ गिवन फिगर ए बी एम सी इज अ क्वाड्रेंट ऑफ अ सर्कल, मतलब एक क्वाड्रेंट है. तो ये एक क्वाड्रेंट बन गया. क्वाड्रेंट का मतलब क्या होता है, 1/4 ऑफ अ सर्कल. ओके, तो ये 1/4 ऑफ अ सर्कल. ओके, ना 1/4 ऑफ अ सर्कल है. फिर हमने क्या किया, यहाँ पे एक लाइन खींच दी, तो ये वाला पोर्शन क्या हो गया, सेक्टर ऑफ द सर्कल हो गया. ठीक है, अब इसके बाद क्या किया इन्हें, इसी में थोड़ा सा और चेंज कर दिया. क्या किया, अब इसका ये जो है ना, ये मेजरमेंट, इस मेजरमेंट का हाफ लेके, दैट मीन्स इसको रेडियस लेके एक और सेमी सर्कल बना दिया यहाँ पे. दैट मीन्स ये बन गया एक सेमी सर्कल. Okay, now we are told that find the area of this region. Iska area find out kar. Okay, to isme hum kya karenge? What will we do? I am telling you the steps. Listen it carefully. Okay, now first of all, sabse pehle hum kya karenge? Ye triangle ka area nikalenge. Theek hai? Is sector ka area nikalenge. एरिया ऑफ सेक्टर में से एरिया ऑफ ट्राइंगल व्हेन वी विल सबट्रैक्ट तो हमें क्या मिल जाएगा, ये एरिया मिल जाएगा. ओके, ये डॉटेड से मैंने जो मार्क किया है वो एरिया मिल जाएगा. ओके, नाउ आफ्टर दैट उसके बाद हम क्या करेंगे, ये डायमीटर है ना, तो इसका रेडियस निकालेंगे. इसका रेडियस निकाल के ये जो सेमी सर्कल है इसका एरिया निकालेंगे. सेमी सर्कल के एरिया में से जब हम इस छोटे से सेक्टर का एरिया माइनस कर देंगे तो हमारे पास शेडेड रीजन का एरिया आ जाएगा. ओके, तो मैंने आपको पूरा कॉन्सेप्ट बता दिया क्वेश्चन. ओके, नाउ अब हम करना स्टार्ट करें. देन फर्स्ट वी विल फाइंड आउट द एरिया ऑफ द सेक्टर. द एरिया ऑफ द सेक्टर, दैट मींस एरिया ऑफ द क्वाड्रेंट. सो एरिया ऑफ सेक्टर का क्या फॉर्मूला होता है, भूल तो नहीं गए, क्या होता है, पाई आर स्क्वायर थीटा अपॉन 360 डिग्री. और हमें आर यहाँ पे क्या दिया हुआ है, आर इज इक्वल टू 14 सेंटीमीटर. सो आर 14 सेंटीमीटर. सो हियर वी गेट 22 अपॉन 7 इंटू 14 इंटू 14 इंटू थीटा अपॉन 360, दैट मीन्स 90 अपॉन 360. सो व्हाट डू वी गेट, 90 वन्स आर 90 फोर्स आर एंड 7 वन्स आर 7 टूज आर 2 इलेवन्स आर एंड 2 सेवन्स आर. ठीक है, ये 4 कैंसिल हो गए.
Now what we are left with 11 into 2, 22 and 22 into 7 is equal to 154 centimeter square. ये किसका एरिया है? I just highlighted ये इसका एरिया है, इतने वाले पोर्शन का, ये सेक्टर का एरिया है. समझ में आया यहाँ तक? Say yes or no. Yes or no तो बोला करो. Area of yes, ma'am. Triangle. Now what we find out the area of this triangle. क्योंकि हमें ये जो मैंने dots बनाया है ना, ये area find out करना है. So area of triangle. अब हमें ये दिख रहा है कि ये क्या है? Isosceles triangle है. तो हम इसमें half base into height वाला formula भी लगा सकते हैं, because 90 degree angle है. और we can also take half a square. तो मैं half a square वाला लगा ले रही हूँ formula. So area of triangle is equal to half a square. That is equal to half into a कितना है ये radius, ये 14 है और ये भी 14 है. Okay, so into 14 into 14. So ये last question में ही हमने किया था, 14 into 14 256 होता है. No, that is 16 into 16. Let us do like this only 7. So 7 into 14 that is equal to 98 centimeter square. इस triangle का area कितना है? 98 centimeter square. Now we are supposed to find out the area of this segment. So area of segment is equal to area of sector minus area of triangle. Okay, now area of triangle, तो ये क्या हो गया? Area of sector हमारा कितना आया था? 154 minus 98. That will be equal to 6 and 5, 56 centimeters square. Now we are supposed to find out the area of semicircle. Now उसका radius हमें पहले find out करना है. Now we know that BC is equal to, now this ये 14 centimeters है, okay? AB is equal to 14 centimeters, okay? AB is 14 centimeter. That means BC is equal to, this implies BC is equal to 14 root 2. BC हो गया 14 root 2. Okay, now we need to find the area of semicircle. So area of semicircle is equal to half pi r square. Now with the help of this formula, we'll find out the half pi r square. That means half into 22 upon 7 into r is 14 root 2 into 14 root 2. This will give us the area of the semicircle. Okay. 7, this 2 and these 2 cancel and here. So 14 into 22 upon this 10. That will give us the area of semicircle. Ab jo area of semicircle aayega, usme se hum kya minus kar denge? The area of the segment, that will give you the area of the shaded region. Kar loge. So here. This AB is equal to 14 centimeters. So BC will be equal to A root 2. That means 14 root 2. Now this is the diameter. So what will be the radius? The radius will be half of 14.2. That means radius is equal to 7 root 2. So here 7 root 2 into 7 root 2. We have the area of semicircle is equal to half pi r square. So half into 22 upon 7 into 7 root 2 into 7 root 2. Okay. Now this 2 and root 2 and root 2 cancel. 7 and 7 cancel. So what we have got as the area of semicircle, that is equal to 22 into 7, that is 154 centimeters. Now area of semicircle minus area of segment will give us the area of the shaded region. So area of shaded region is equal to area of semicircle minus area of segment. Okay, now here area of semicircle is equal to 154 minus 56. That is equal to 49.8 and 98 centimeters. So that is the area of the shaded region. So what is the
what did we do? First, we calculated the area of this sector. After calculating the area of this sector, we calculated the area of this triangle. Then we subtracted the area of this triangle from the area of the sector. We got the area of this segment. So here is the area of segment, and that is 66 centimeters. After that, we took this semicircle. In this semicircle, this is the diameter. This is the diameter that is equal to 14 root 2, and this is an adjacent right triangle. So this is 14 centimeters. So this hypotenuse will be equal to 14 root 2. As for the square, also we did the diagonal is equal to 5 root 2. So this we got as 5 root 2. So 14 root 2 centimeters. But we need the radius to find out the area. So radius will be 7 root 3 centimeters. Now the area of centimeter is equal to half pi r square. So we have calculated the area of centimeter. From the area of this semicircle, we have subtracted the area of this segment, which is calculated previously, that is 66 centimeters square. We subtracted from 164, we got 98 centimeters square. That is the area of the shaded. Okay.